ये हल्दी कफ नाम का सिरप है, देख सकते हो आप। ये आयुर्वेदिक सिरप है बिल्कुल भी। जो अडुलसा होता है उसके साथ में प्लस तुलसी है, तो इसको हल्दी कफ बोलते हैं। मतलब अडुलसा और तुलसी दोनों ऐड करके जो बनता है उसको हल्दी कफ बोलते हैं। सर्दी खांसी और सबको चलता है ये, बंद नाक वगैरह, इसको बंद नाक इसको। और इसका जो प्राइस है 80 रुपये प्राइस है इसका। बड़े बच्चे सब पी सकते हो, उधर डोसेज भी लिखे हुए हैं। एडल्ट में 2 से 3 चम्मच और चिल्ड्रन 1 ही चम्मच लेना है थ्राइस अ डे, मतलब दिन में से 3 बार। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।